हेलो फ्रेंड्स, पंजाबी किचन रेसिपी चैनल में आज हमने बनाया है छुआरे वाला और इलायची वाला बादाम वाला मिल्क, जिसको विंटर स्पेशल ये रेसिपी है। और इसको हमने कैसे बनाया है ये चल के देख लेते हैं। और विंटर में ये ज़रूर बनाएगा, ये हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है और कॉन्स्टिपेशन के जो पेशेंट हैं उनके लिए भी अच्छा रहता है। और बच्चे बड़े सब इसको एंजॉय कर सकते हैं और विंटर का आनंद उठा सकते हैं। तो चलिए कैसे बनाया है देख लेते हैं। हेलो फ्रेंड्स, पंजाबी किचन रेसिपी चैनल में आज हम बनाने जा रहे हैं छुआरे वाला मिल्क, जिसको हमने छुआरे कुछ लिए हैं। इसकी गुठली को निकाल लेते हैं। ये हार्ड होता है इसलिए थोड़ा सा इसको भिगो के लेना होता है। इसकी गुठली निकाल के हम मिक्सर ग्राइंडर में थोड़ा सा पानी जो छुआरे में भिगोया है वही डाल लिया है। इसका पेस्ट बना लेते हैं और 1 गिलास दूध लेके इसको करने के लिए रख लेते हैं इलायची डाल के। इलायची को हम कूट लेंगे और इसको मिक्सर ग्राइंडर में जो है चला लेते हैं। और ये दूध हमने लिया है, फुल क्रीम दूध है ये। हमने 2 गिलास बनाना है तो हम 2 गिलास पूरे फुल इसमें भर के डाल देंगे। ये एक हो गया और ये हो गया 2। ये 2 डालने के बाद ये थोड़ा सा कम हो जाता है करते करते, क्योंकि मैं इसको 15-20 मिनट के लिए स्लो टू मीडियम पे रख दूंगी इलायची डाल के और छुआरे का पेस्ट डाल के। हमने इसको थोड़ा सा दरदरा ही रखा है ताकि जो इसके चंक्स आएंगे ना जब हम दूध पियेंगे तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अभी इसको थोड़ा सा और चला लेते हैं। अभी मैंने कम चलाया है, कोर्सली ग्राइंड किया है, तो अभी मैं फिर से कर लूँगी। अगर आप चाहें तो इसको पतला पतला कट करके भी, क्योंकि भीगे हुए हैं सॉफ्ट हो गए हैं, तो मैंने इसको माइक्रोवेव कर लिया था गर्म पानी में, माइक्रोवेव करके। और थोड़ा सा मैं 2 चम्मच इसमें मलाई भी डालूँगी, फुल क्रीम दूध की मलाई है, जिससे कि ये थोड़ा सा क्रीमी टेक्सचर में गाढ़ा गाढ़ा बनेगा। तो इसको पीस लिया, अभी और डाल देते हैं, चीनी बाद में डालेंगे। छुआरे जो पीस के हमने ऐड कर दिया, इलायची भी ऐड कर दिया है। अब हम इसको अभी फुल गैस पे रखा हुआ है। एक उबाला आने पर हम इसको स्लो टू मीडियम पे करने के लिए छोड़ देंगे। और ये हमारा बहुत ही हेल्दी विंटर स्पेशल, और ये जो मिल्क है रात को सोने से पहले पीने से जो कॉन्स्टिपेशन के पेशेंट होते हैं वो उनके लिए बहुत ही लाभकारी है। वो पी के सोएंगे तो उनका कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। तो उनको ये दे सकते हैं 1 गिलास रात में। और इसकी जैसे ही उबाला आता है इसकी गैस को हम स्लो टू मीडियम कर देते हैं। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो कृपया लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा, ताकि आने वाली हर नई वीडियो आपको विंटर स्पेशल या जो भी है इंस्टेंट रेसिपी जल्द से जल्द मिल सके। तो ये रेसिपी कोई भी बना सकता है, बच्चे भी बना सकते हैं, बड़े भी बना सकते हैं, बिगनर्स टू एक्सपर्ट कोई भी बना सकता है। तो बना के आप इसको विंटर में आनंद उठा सकते हैं। ये देखिए चंक्स कितने अच्छे लगेंगे, ये जब हमारे पीते वक्त मुंह में आएंगे तो ऐसा लगेगा हम ड्राई फ्रूट मिल्क पी रहे हैं। आप चाहें तो बादाम भी ऐड कर सकते हैं। मैंने अभी सिर्फ छुआरा ही मिल्क बनाया है इसलिए मैं छुआरा ही ऐड किया है। आपके पास डेट्स हों तो आप डेट्स भी डाल सकते हैं। मेरे पास नहीं था घर पे डेट्स, तो वो छुआरे पड़े थे, मैंने वही यूज़ कर लिया। तो अभी इसको 10 मिनट के लिए करने देते हैं, फिर इसमें शुगर डाल के फिर आपको दिखाते हैं। दूध को उबलते हुए देखिए 15 मिनट हो गए और आप इसका क्रीमी टेक्सचर और कलर देख सकते हैं कितना गाढ़ा हो गया है।
छुआरे का पूरा फ्लेवर इसमें आ गया है। अब 2 चम्मच चीनी हमने लिया है, ये भी हम 2 टेबलस्पून वो डाल रहे हैं। थोड़ा सा और कुक होने देंगे 5 मिनट के लिए और फिर हम इसको सर्व कर लेते हैं। अगर आप किसी शुगर पेशेंट को दे रहे हैं तो जब ये दूध सर्व कर लेंगे, ग्लास में डालेंगे, तो उसमें थोड़ा सा गुड़ या शक्कर डाल के और उसके साथ इसको हिला के मिक्स करके और छुआरा डाल के ऊपर से दे सकते हैं। दूध बन के रेडी हो गया है। अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। एकदम से तैयार है, गर्मा गर्म मलाई वाला दूध कड़के। तो इसको सर्व करेंगे। गैस को बंद कर देते हैं। हमने नाप के दूध लिया था। तो इसको हम थोड़ा सा छुआरे डालेंगे ऊपर से, हमने इसमें डाले। लीजिए, हमारा टेस्टी छुआरे वाला दूध बन के रेडी है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। एक लाइक और सब्सक्राइब तो हमारा बनता है। तो चलिए मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। तब तक टेक केयर, बाय बाय, सी यू।